ये है सूर्य देवता और ये है अनु। अनु कहाँ हो? अभी मैं हूँ राला मंडल में, जो कि इंदौर का लंग्स भी कहा जाता है। ये एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हाँ। है ना? क्यों अच्छा लगता है आपको यहाँ आना? हम हर वीक आ जाते हैं। यहाँ पे इतने सारे ट्रीज है जो मेरे को बहुत खुश कर देते हैं, और मेरे को पूरे हफ्ते के लिए या जितने भी टाइम के लिए मुझे अच्छा लगता है यहाँ के। हम फ्रेश फील करते हैं ना? हाँ। नेचर हमें हील कर देता है। ये हमारी हैप्पी प्लेस है।